हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। दोस्तों मैं हूं मनोज, आप देख रहे हैं हमारे यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं आप बिना माइक के, जी हाँ दोस्तों, जैसे प्रायः माइक खरीद कर आप महंगे माइक खरीद कर अपने वॉइस को अच्छा क्वालिटी में कन्वर्ट करते हैं, उसी तरह आप बिना माइक खरीदे आप अपनी वॉइस को अच्छे क्वालिटी में दे सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, मैं बात करूंगा आप लोगों को बेस्ट माइक के बारे में। जी हाँ दोस्तों, बिना पैसा वेस्ट किए आप इस एप्लीकेशन का यूज करिए, आप माइक का पैसा बचा सकते हैं। तो मैं भी यही ऐप यूज करता हूँ, मेरे पास फिलहाल माइक नहीं है, तो मैं भी यही ऐप का यूज कर माइक का पैसा बचा लिया है। दोस्तों आप वीडियो पूरा देखें, आपको समझ आने वाला है अच्छी तरीके से। तो फिर मैं अपनी तरह से पूरी बताने की कोशिश करूंगा कि आप अपने माइक के बारे में कैसे कन्वर्ट कर सकें। दोस्तों पहले तो दो एप्लीकेशन हैं जिसको आपको अपने फ़ोन पे इंस्टॉल करना है, और फ़ोन को ऐप को इंस्टॉल करने के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे हम, और वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो प्ले स्टोर पे लेवल एक तो परचेज करना पड़ेगा, और लिंक देंगे हम जहां से आपको फ्री में डाउनलोड करने का ऑप्शन मिल जाएगा। दोस्तों ये वीडियो में आप लोगों को अच्छी सीख भी मिलेगी। आपको दो फोन यूज करना पड़ेगा इसमें। आप एक एक फोन से वीडियो शूट कर लें, कैमरा हो या फोन हो, उससे वीडियो शूट कर लें, और सेकंड वाले फोन से ईयरफोन के माध्यम से आप वो वॉइस वाला रिकॉर्ड कर लें। जैसे आप अपने वॉइस को बैकग्राउंड म्यूजिक जैसे कुछ बजता है, घर पे कुछ माहौल अलग है, तो फिर आप उसको रिकवर कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, उसके मतलब बैकग्राउंड म्यूजिक को काट कर आपको आपका वॉइस को कम्प्लीटली क्लियरिटी देता है। तो दोस्तों मैंने भी आप लोगों को बताने वाला हूँ कि ये एप्लीकेशन कैसे काम करता है, मैं यूज कैसे करता हूँ। इजीली है दोस्तों, आप लोग जल्दी सीख जाओगे। और मैं अभी ये वीडियो आप लोगों को इसलिए बता रहा हूँ कि आप प्रायः यूट्यूबर्स अब निजी स्तर से नए चैनल क्रिएट किए रहते हैं, और नए चैनल क्रिएट कर रहे हैं तो शुरू में महंगा पड़ता है, जैसे कि माइक खरीदना, कैमरास वगैरह खरीदना, ट्राईपोड खरीदना, और अदर बहुत सारी चीजें हैं जो यूट्यूबर्स के लिए आवश्यकता होती है। और शुरू में चैनल पॉपुलर नहीं होने के कारण दिक्कत जाती है, क्योंकि पैसा लगा तो दिए बट जैसे चैनल ग्रो नहीं किया तो फिर कोई काम का नहीं रहता, पैसा वेस्ट जाता है। तो इससे अच्छा है कि आप शुरू में अभी जुगाड़ से अपना वीडियो शूट करें, यूट्यूब को वीडियोस दें, और धीरे धीरे हो गया यार ये सब। मेरा भी नया चैनल है अभी, तो मैं भी कोशिश में लगा हूँ। अब दोस्तों मेरा टारगेट है एक दिन में 5 वीडियोस देने का, बट ये हो नहीं पाता यार, घर में इधर उधर काम चलता है, तो फिर मैं एक दिन में एक ही वीडियो दे पाता हूँ, और मेरा टारगेट पूरा नहीं हो पा रहा है। मैं 15 दिन में 75 वीडियो कंप्लीट करने का सोचा था, बट काम के कारण टाइम ही नहीं मिल पाता। और तो सो के उठा हूँ अभी और वीडियो शूट करने में लग गया हूँ, क्योंकि फिर मेरे को कुछ काम करना है और बिजी हो जाता हूँ, तो फिर तो टाइम देना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो आई होप दोस्तों ये वीडियो आप लोगों को पसंद आए। तो चलिए दोस्तों, मैं आप लोगों को बताता हूँ कि आप बिना माइक के आप अपने वॉइस को कैसे क्लियरिटी में कन्वर्ट कर सकते हैं। दोस्तों आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, दबाएं बेल आइकन को, इस तरह की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे जिससे मैं आपको लेटेस्ट वीडियो दे सकूं। जी हाँ दोस्तों, ओके। दोस्तों ये है मेरा होम स्क्रीन, जिसमें आप लोगों को मैं बताऊंगा बेस्ट वॉइस क्वालिटी के बारे में। जी हाँ दोस्तों, बात कर रहे हैं हम अपने फ़ोन में दो एप्लीकेशन के बारे में, जिसका नाम है, एक का नाम है, आप लोगों को मैं बता देता हूँ, आप लोगों को क्लियरिटी नहीं दिख रही होगी, रिकॉर्ड सेकंड प्रो, और ये एक मेरे पास और है लेक्सिस ऑडियो एडिटर। जी हाँ दोस्तों, इस दोनों एप्लीकेशन की मदद से आप अपने साउंड को अच्छी क्वालिटी में कन्वर्ट कर सकते हैं। इसके लिए आपको दो फ़ोन ज़रूरी होना चाहिए। दोस्तों पहली बात तो ये आप लोगों को
प्ले स्टोर पे एक ही एप्लीकेशन अवेलेबल है, और दूसरे का आपको लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जिससे आप वहां जाकर अपने फ़ोन से डाउनलोड कर सकते हैं, इंस्टॉल कर सकते हैं अपने फ़ोन पे। तो चलिए दोस्तों, ये काम कैसे करते हैं मैं आप लोगों को बता देता हूँ। तो पहले आपको रिफोर्स सेकंड प्रो पे जाना होगा, जिसमें आपको साउंड क्वालिटी पहले साउंड को रिकॉर्ड करना होगा, फिर आपको लेक्सिस ऑडियो एडिटर में आकर एडिट करना होगा। तो फिर चलिए मैं आप लोगों को बताता हूँ। बाकी जो भी मैंने यूज़ किया है वो सबका लिंक यहाँ पर देख दिया है, फाइल लिख दिया। तो फिर जैसे तो वीडियो को फटाफट शुरू करते हैं। मैंने बता देता हूँ। सॉरी गाइस, वीडियो क्वालिटी लो आ रही होगी। तो फिर आपको यहाँ पर रेड कलर का आइकन दिख रहा होगा। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर मैंने उंगली किया। तो फिर यहाँ पर आपको क्लिक करना है, सिंपल सा। फिर ये हो गया आपका वॉइस रिकॉर्ड स्टार्ट होना। हेलो गाइस, मैं हूं मनोज, आप देख रहे हैं हमारे यूट्यूब चैनल। देखिए जैसे मतलब मैं जैसे जैसे बोल रहा हूँ लाइनिंग वहाँ पर बढ़ती जा रही है। इसमें आपको दिखा देता हूँ जस्ट लाइक। और हेलो गाइस जैसे मैंने बोला उसका रिकॉर्ड बढ़ गया। और जैसे मैं धीरे बात कर रहा हूँ तो फिर ये मेरी आवाज़ को धीरे धीरे ले रहा है। तो जो भी शोर शराबा होगा उसको आप लेक्सिस ऑडियो एडिटर में जाकर रिकवर कर सकते हैं। तो अभी रिकॉर्ड हो रहा है, मैं इसको सेव कर देता हूँ और जाता हूँ मैं लेक्सिस ऑडियो एडिटर में। ये सिंपल यहाँ से रिकॉर्ड करके अब इसको यहाँ से सेव कर दें, और ये हो गया। अब मैं आपको ले चलता हूँ सेकेंड एप्लीकेशन में, जहाँ पर आपको क्वालिटी अच्छी दिखने को मिल जाएगी। तो फ्रेंड्स, यहाँ से जाना है आपको लेक्सिस ऑडियो एडिटर पे, जैसे मैंने आपको बात किया। यहाँ से सिंपल से क्लिक करना है, और यहाँ पर आपको ओपन का ऑप्शन मिल रहा होगा, ओपन के ऑप्शन पे क्लिक करें। और ये मेरे फाइल मैंने जहाँ पर से सेव किया उसको लिंक दे दिया, और यहाँ से सिंपल सा ओपन, ये फाइल में आ गया दोस्तों। और यहाँ फाइल में आने के बाद आप लोगों को मेन इम्पोर्टेंट बात ये है कि आपका साउंड जैसा का तैसा है, इसको एडिट नहीं किया गया अभी। तो यहाँ पर 3 डॉट पे जाना है आप लोगों को, और सिंपल सा इफेक्ट पे क्लिक करना है। इफेक्ट पे जाकर आप यहाँ नॉइस रिडक्शन पे जाना है आप लोगों को। मेरे जहाँ उंगली दिख रहा है वहाँ पर से नॉइस रिडक्शन पे जाना है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। और यहाँ पर आप लोगों को कुछ भी छेड़खानी नहीं करना है, जैसा का तैसा है वैसे ही रहना चाहिए। और यहाँ पर अप्लाई से आप लोग क्लिक करके यहाँ से सिंपल सा अप्लाई कर दें। प्रोसेस ले रहा है, और ये दोस्तों आपको अब सुनने को मिल जाएगा कि ये कैसा दिया है, क्वालिटी कैसे मिला है। तो भाई मैं हूं मनोज, आप देखते हैं हमारे इस तरह से मेरा वीडियो हो गया कंप्लीट। आप जैसे इसको मतलब ईयरफोन से अच्छा क्वालिटी कैच करता है, जैसे आपको वॉइस को जल्दी से कवर करता है और क्वालिटी कन्वर्ट करने में अच्छा सहायक है। तो फिर दोस्तों अब ये वीडियो यहीं पर लास्ट करते हैं। फिर यहाँ पर आपको सेव कर देना है, यहाँ पर क्लिक करके अब कुछ भी आप नाम लेकर इसको डन कर दें, और यहाँ से सेव पे क्लिक कर दें। यहाँ दोस्तों ये हो गया आप सेव। तो ये रही दोस्तों, मतलब सिंपल सा कोशिश था कि ये कैसे आपको काम कर सकता है। तो आई होप दोस्तों ये वीडियोस आपको पसंद आए। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आई होप दोस्तों ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स पे ज़रूर बताएं वीडियो कैसा लगा आपको, और लाइक करें ताकि मेरे को अच्छा लगे, मतलब मेरा एक्सपीरियंस बढ़े कि हाँ मैंने कुछ अच्छा बनाए हैं। तो प्लीज़ दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, आप हमारे चैनल पे नए हैं तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए वंदे मातरम।